गुड मॉर्निंग चिल्ड्रंस, गुड मॉर्निंग पेरेंट्स। आज का हमारा विषय है पंछी। तो मैं पंछी के ऊपर आपको एक गीत सुनाने जा रही हूँ। पंछी हर तरीके के होते हैं, अलग अलग तरीके के होते हैं। उनकी चोंच अलग अलग होती है, उनके आवाज़ अलग अलग होते हैं। तो आज मैं एक गाना सुनाने जा रही हूँ आपको। कौवा बोला काव काव, कौवा बोला काव काव, बोलो ना मुझे तेरा नाम। चिड़िया बोली चिऊ चिऊ, चिड़िया बोली चिऊ चिऊ, झट से आके मुझे छू। द्वार के पेड़ पर कोयल आती है, कुहू कुहू करके चली जाती है। द्वार के पेड़ पर कोयल आती है, कुहू कुहू करके चली जाती है। कुहू कुहू। तोता बोला मिठू मिठू, आधा पेरू बाट के खा लूं। तोता बोला मिठू मिठू, आधा पेरू बाट के खा लूं। कबूतर बोला गुटरगू, इधर देखूं या उधर देखूं। कबूतर बोला गुटरगू, इधर देखूं या उधर देखूं। द्वार के आंगने में मुर्गा आता है, कुकुचकू कह के जाता है। द्वार के आंगने में मुर्गा आता है, कुकुचकू कह के जाता है। कुकुचकू कुकुचकू।